राधे राधे। मेरे अपने चैनल मम्मी के घरेलू नुस्खे में आपका सबका स्वागत है। खुश रहें, सुखी रहें, स्वस्थ रहें। मौसम चेंज हुआ है तो सर्दी या खांसी तो होने ही वाली है, क्योंकि हमेशा देखते हैं जब भी मौसम बदलता है तो हमें खांसी सर्दी जरूर हो जाती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जब खांसी ज़्यादा चलने लगे तो 15 ग्राम प्याज का रस और 10-15 तुलसी की मंजरी और 10 ग्राम के करीब अदरक का रस, तीनों को आप मिक्स कर लें और तुलसी की मंजरी भी पीस लें और प्याज का रस मिला लें, उसमें अदरक मिला लें और थोड़ी सी 5 ग्राम सौंठ अच्छी मिक्स करके मिला के इनको और शहद के साथ इसको सुबह सुबह चाटें। आराम मिलेगा। कैसी भी खांसी होगी तो आराम लग जाएगा आपको। तो ऐसी छोटे छोटे घरेलू नुस्खे हैं जो मैं आपको बताती रहती हूँ। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। राधे राधे।